गाइस ये है एक मिनी ड्रिल मशीन। आप इसे छोटे मोटे DIY प्रोजेक्ट्स में काम में ले सकते हैं। साथ ही साथ आप इसमें कार्बाइड बर बिट्स अटैच करके आप ताला, चाबी, बर्तन सेट या अन्य किसी मेटल पर नाम और नंबर वगैरह लिख सकते हैं। मैंने इसमें जो ड्रिल चक अटैच किया है वो RS 775 DC मोटर का ड्रिल चक है, जिसका शाफ्ट काफी मोटा होता है, लेकिन मैंने इसे बहुत ही आसान और बहुत कामयाब जुगाड़ की मदद से इस छोटे से मोटर के शाफ्ट में इसे अटैच किया है। फुल वीडियो का लिंक नीचे, आप चाहो तो उस पर क्लिक करके इसकी पूरी वीडियो को देख सकते हो। इन दोनों प्रोडक्ट्स को मैंने यहाँ अटैच कर दिया, आप उस पर क्लिक करके इसे परचेज कर सकते हो।